Hello everyone, welcome to online class for 4th standard. Today we will learn English poem and the name of your poem is poem number 1 Rain in the Night. Okay, this is your very first unit. First unit का first poem है कि poem का नाम क्या है Rain in the Night. Rain in the Night means बारिश and when it is raining in the night जब रात में बारिश हो रही है उसके ऊपर ये पूरी रात की जो बारिश होती है रात में जो बारिश हो रही है रात की जो बारिश है उसके ऊपर ये पूरी पोएम है. See the first stanza. Raining, raining all night long, sometimes loud, sometimes soft, just like a song. There'll be rivers in the gutters and lakes along the street. It will make a lazy little kitty washes little dirty feet. The roses will wear diamonds like kings and queens at court, but the pansies all get muddy because they are so short. I'll sail my boat tomorrow in wonderful new places, but first I'll make my watering pots and wash the pansies' faces. Now this poem is written by Amelia Josephine Burr. ओके अब ये पोएम की फर्स्ट स्टैंजा यानी फर्स्ट पैराग्राफ. जब अपन लेसन रीड करते हैं तो वी से दैट पैराग्राफ. ओके जब अपन पोएम रीड करते हैं तो उसकी जो फर्स्ट 4 लाइन्स या फर्स्ट 3 लाइन्स जो उसका जो फर्स्ट पैराग्राफ होता है ना उसको स्टैंजा बोलते हैं. ठीक है, तो फर्स्ट आंसर में क्या लिखा हुआ है रेनिंग रेनिंग ऑल नाइट लॉन्ग. ठीक है, तो रेनिंग रेनिंग मीन्स इट इज़ रेनिंग बारिश हो रही है एंड इट इज़ रेनिंग ऑल नाइट लॉन्ग यानी पूरी रात बारिश हो रही है. समटाइम्स लाउड एंड समटाइम्स ऑफ. हाउ इट इज़ रेनिंग, कभी कभी ज़ोर ज़ोर से बारिश हो रही है. इट इज़ मेकिंग लाउड लाउड साउंड्स लाउड नॉइजेज एंड समटाइम्स इट इज़ रेनिंग क्वाइटली बिना आवाज़ के मतलब यानी स्लो स्लो से धीमे धीमे से बारिश हो रही है. जस्ट लाइक अ सॉन्ग इट इज़. तो बारिश को किस चीज़ से कंपेयर किया है लाइक अ सॉन्ग विच इज़ गोइंग अप एंड डाउन हाई एंड लो. ठीक है, सो इट इज़ रेनिंग रेनिंग ऑल नाइट लॉन्ग समटाइम्स लाउड समटाइम्स सॉफ्ट जस्ट लाइक अ सॉन्ग. Second stanza is saying there'll be rivers in the gutters and lakes along the street. It will make a lazy kitty washes dirty little dirty feet. Okay, now see when it is raining for the whole night, जब बारिश पूरी रात हो रही है, so the second morning the gutters आपको पता है ना जो ड्रेनेज है, तो ड्रेनेज पाइप ड्रेनेज सिस्टम वाला जो भी है इट विल बिकम रिवर यानी उसमें पूरा पानी भर जाएगा, बारिश का पानी भर जाएगा एंड इट विल बिकम अ रिवर. एंड द लेक्स अलॉन्ग द स्ट्रीट, और जो स्ट्रीट होती है स्ट्रीट यानी सड़क पे भी पूरा पानी भर जाता है. सो इट विल फॉर्म अ लेक, वहाँ पे तालाब बन जाएगा. गटर्स जो है इट विल बिकम रिवर्स एंड द स्ट्रीट विल बिकम लेक्स and will make a lazy kitty wash his dirty little feet. जो kitties होती है, what are kitties? The young ones of cat, जो बिल्ली के जो बच्चे होते हैं ना, these are known as kitty. तो आप लोग ने देखा होगा द स्ट्रीट डॉग्स या स्ट्रीट कैट जो होते हैं ना, दे डोंट वॉश देम से. उन लोग अपने आप को कैसे क्लीन रख सकते हैं, उन लोग को तो कोई क्लीन नहीं कर सकते ना, नहला धुला नहीं सकते. लाइक पेट एनिमल जो घर पे जिसको पालते हैं तो उस लोग को अपन वॉश करवा देते हैं, लोग घर में रहते हैं सो दे डोंट गेट डर्टी. बट द स्ट्रीट एनिमल्स, द एनिमल्स विच लिव ऑन द स्ट्रीट, दे गेट डर्टी. उन लोग गंदे बंदे जाते. अगर बारिश हो रही है तो बारिश में और ज़्यादा बेचारे भीग जाते, गीले हो जाते हैं और उन लोग की जो फीट से बारिश से क्या होता है कीचड़ वगैरह फॉर्म हो जाते हैं, फिर उन लोग की फीट्स वगैरह भी गंदे हो जाते हैं. तो व्हेन द रिवर विल बी फॉर्म्ड या व्हेन द लेक्स विल बी फॉर्म, तो इससे क्या होगा उन लोग के जो पैर हैं एकदम क्लीन हो जाएंगे, दे विल क्लीन देमसेल्फ. सीधा थर्ड स्टैंजा. Roses will wear diamonds like kings and queens at court, but the pansies will get muddy because they are so short. Now the roses, okay, ठीक है, जो flowers होते हैं ना they will get diamonds. तो now what these line mean? ये line का मतलब क्या होता है? See, इफ़ यू सी अर्ली इन द मॉर्निंग, अगर आप लोग ने कभी सुबह में नोटिस किया होगा जो फ्लावर्स होते हैं ना उन पे जब ड्यू ड्रॉप्स पड़ती है, उन पे जब बारिश की बूंदें पड़ती है, हल्की सी बूंदें पड़ती है, तो कैसे क्रिस्टल जैसा फॉर्म हो जाता है. ऐसे लगता है कि उसके ऊपर कोई नग वगैरह कुछ रखा हुआ है, कुछ क्रिस्टल रखा हुआ है. तो यहाँ पे क्या बोला है कि जो रोजेज़ है वो मॉर्निंग तक कैसे हो जाएंगे, इट विल लुक लाइक कि रोजेज़ के ऊपर डायमंड्स है. वेयर डायमंड्स यानी फ्लावर्स के ऊपर डायमंड्स है. एंड वो किसकी तरह लगेंगे, इट विल लुक लाइक द किंग्स एंड द क्वींस. जो किंग्स और क्वीन जो कोर्ट यानी जो रॉयल, ठीक है, जो रॉयल ग्राउंड रॉयल फैमिली के जो होते हैं ना किंग्स एंड क्वींस. सो द रोजेज विल लुक जस्ट लाइक द किंग्स एंड द क्वींस ऑफ कोर्ट. बट द पैनिसीज ऑल गेट मडी. नाउ व्हाट आर पैनिसीज? पैनिसीज आर अ टाइप ऑफ फ्लावर्स. ये कैसे फ्लावर्स होते हैं? दोज आर वेरी शॉर्ट. ठीक है, पैनिसीज कैसे होते हैं? दीज आर वेरी एकदम छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं, ज़मीन से ज़्यादा हाइट नहीं होती, एकदम स्मॉल हाइट के होते हैं.
ये लोग सारे मडी, ये लोग में सब कीचड़ वगैरह आ जाएगा। लोग में कीचड़ क्यों आ जाएगा? बिकॉज दे आर वेरी शॉर्ट। अगर कोई बड़ा बड़ा फ्लावर रहेगा तो उसके ऊपर वो फ्लावर घान नहीं होगा, लेकिन पैनिसीज कैसे, इन लोग काफ़ी शॉर्ट, इन लोग की हाइट काफ़ी छोटी होती है, तो ये काफ़ी इन लोग में मडी, इट विल बिकम ऑल मडी, और पूरा कीचड़ कीचड़ हो जाएगा। द लास्ट स्टैंजा, I'll sail my boat tomorrow in wonderful new places, but first I'll make my watering pot and wash the pansies' faces. Now what the little girl is saying कि she will sail her boat tomorrow. वो जो है कल के दिन, for tomorrow, tomorrow means the next day from today, आज का दूसरा दिन यानी कल. So she will sail, sail यानी जो बोट्स वगैरह पानी में तैरवाते हैं ना, that is known as to sail. तो अपनी बोर्ड्स जो है, पेपर बोर्ड्स ही, अभी इतनी छोटी सी लड़की है तो क्या कौन सी वाली बोर्ड्स बनाएगी? शी विल मेक पेपर बोर्ड्स ओनली. सो शी विल सेल हर पेपर बोर्ड्स टुमारो इन वंडरफुल न्यू प्लेसेस. अलग अलग नई जगह पे, वो सही में अलग अलग जगह पे नहीं जाने वाली. इट इज़ जस्ट एन इमेजिनेशन दैट शी विल सेल हर बोर्ड्स टुमारो, but first I'll make my watering pot and wash the pansies' faces. But what is the first thing she will do? First, for today, the first thing she will do is she will make a watering pot. She will take her watering pot. अपना watering pot क्या होता है? जिससे पौधे वगैरह को पानी डालने जाते हैं, that is known as watering pot. So she will take a watering pot and wash the pansies' faces. Pansies का faces यानी सही में उसका मुँह नहीं, जो फ्लावर है ना वो फ्लावर को क्लीन करेगी. Because why she is cleaning the flower? Because the flowers have become muddy. फ्लावर कैसे हो गए? मडी. नाउ इफ़ यू लुक एट योर पिक्चर, अगर आप लोगों को पिक्चर देखोगे, सी वहाँ पे रोजेज़ भी बने हुए हैं. द रेड कलर फ्लावर, दोज आर रोजेज़, एंड द पर्पल एंड वाइट शेड में जो फ्लावर है ना, दोज आर पैनिसीज. ओके, नाउ वंस अगेन आई विल रीड द पोएम. Poem number 1, Rain in the Night. Raining, raining all night long, sometimes loud, sometimes soft, just like a song. There'll be rivers in the gutters and lakes along the street. It will make our lazy kitty wash his dirty little feet. The roses will wear diamonds like kings and queens of court, but the pansies all get muddy because they are so short. I'll sail my boat tomorrow in wonderful new places, but first I'll take my watering pot and wash the pansies' faces. Now this poem is written by Amelia Josephine Burr. Okay, now see the meanings which are given down. पहला meaning क्या है? Gutter. Gutter means channels at the edge of a street that carry off water. गटर्स आपको सबको पता है ना, वो अलग से लोग जो पाइप्स वगैरह लगाते हैं जहाँ से पानी बहे, दैट इज़ नोन एज गटर. सेकेंड, पैंसीज स्मॉल प्लांट्स और दे आर फ्लावर्स. द फ्लावर्स हैव पर्पल, येलो और वाइट वेलवेटी पेटल्स. तो इसका कलर क्या होता है? मोस्टली लोग वाइट कलर के, पर्पल कलर के या येलो कलर के लोग के पेटल्स होते हैं. दैट्स इट इन द फर्स्ट पोएम. So we will end the lecture now. Thank you.